दोनों लड़ो मत, लड़ो मत, लड़ो मत। ना है राजा, लड़ना नहीं बाबा। हेलो भाई, देखिए दोनों अभी प्यार से लड़ाई कर रहे हैं, दोनों के दोनों। ये हमारा अभी इनका अंडा देने का टाइम आ गया। दोनों आपस में तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे मटके के अंदर। देखिए रानी अंदर घुसा है, राजा ऊपर बैठा है। दोनों के बीच में कुछ बातचीत चल रहा है, लड़ाई भी चल रहा है। एक देखिए दोनों अंदर घुस चुके हैं। कितना प्यारा सा जोड़ी अंदर। देखिए दोनों का लड़ाई भी चल रहा है, प्यार भी हो रहा है। ये दोनों जोड़ी के लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर करना।